अनदर एपिसोड। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको जर्नी बताने वाला हूँ। मैंने 0 सब्सक्राइबर टू 1000 कैसे किया। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हमारा 1K कंप्लीट हो चुका है और आप सभी का दिल से शुक्रिया, क्योंकि आप सभी की वजह से मेरा 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुका। तो आगे भी बहुत जाना है, वीडियो पूरा एंड तक देखते रहिएगा। So hey everyone, welcome back to the another episode. This is Rahul and you all are watching Rahul Art Academy. So let's get started. और हाँ, अगर आपने अभी तक कैरी मिनाटी का वीडियो नहीं देखा है तो क्या कर रहे हो, जल्दी जाके देखिए। आप कैरी मिनाटी का वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ऊपर आई बटन में भी पॉप हो रहा है। तो जल्दी जाइए और देख लीजिए। और क्या करोगे अभी। अलग अलग अमेजिंग टाइप्स की वीडियो आने चाहिए तो नीचे कमेंट कीजिएगा। और अगर आपको ट्यूटोरियल्स वीडियो चाहिए तो प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ ट्यूटोरियल्स वीडियोस आपको जरूर मिल जाएंगे। मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा कि किस टाइप के ट्यूटोरियल्स आए हैं वीडियो पे, और टिप्स बताने वाला हूँ। और यार, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हो यार, सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि यहाँ अलग अलग टाइप्स के अलग अलग मेथड से मैं ड्रॉइंग बनाता हूँ। टिप्स, ट्यूटोरियल और सब चीज मिलता है आपको। मेरा नाम है राहुल, आप देख रहे हो राहुल एकेडमी। तो विदाउट एनी वेस्टिंग टाइम, सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो यहाँ मैं 12 शेड का पोस्टर कलर यूज़ कर रहा हूँ, और यहाँ येलो कलर का एक्रेलिक कलर और वाइट कलर का एक्रेलिक कलर और वो ऑरेंज कलर। और ये ब्रशेस से कुछ, जैसे आप सभी ने ड्राइंग ऑन फ्रॉग ये थंबनेल तो देखा ही होगा, तो मैं आपको फ्रॉग दिखा देता हूँ। तो ये है फ्रॉग।
आपको बकेट शो करके दिखाने वाला हूँ कि आप कैसे बनाओगे। तो यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ हमारा कलर तैयार हो चुका है। तो अभी मैं तो ये मेरा है मोस्ट वायरल ड्राइंग। अगर आपने नहीं देखा है तो आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो वहां से देख लीजिएगा। तो बस आज के लिए इतना ही। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। टिल देन गुड बाय, टेक केयर, बाय बाय। तो अभी आप कमेंट करके बताइए ये ड्राइंग आपको कैसा लग रहा है। सॉरी।